अरे बजी बेबी को क्या हो गया, इसका क्यों इतना बुरा हाल हुआ है। करते हैं आज वीडियो की शुरुआत। आज मैं जैसे ही छत पे आया मेरे को देखने को मिलता है एक बच्चा जो अंडे में से निकल रहा था और ये मटके के बाहर पड़ा था। पता नहीं क्यों इसको किसने कैसे निकाला, बट ये बुरी तरीके से मरा हुआ था और उस पर कीड़ियाँ चढ़ी हुई थी। फिर मैं इसको बाहर लेके आया, एक पौधे को मैंने थोड़ा सा खोदा और उसमें मैंने इसको दफना दिया। ये एक बहुत ही ज़्यादा सैड पार्ट होता है बर्ड कीपिंग का। जब आप देखते हो कि बर्ड्स मरते हैं तो बहुत दुख होता है। मिलते हैं कल।